नमस्कार जी, ये बैटरी वाली मोटर वाली गाड़ी कर रहे हैं हम तैयार। हमारी जसवीर भाई जी, साथ में कुलदीप भाई हमारे। ये है हमारी बैटरी, ये लगी है मोटर, इसमें डबल डिस्क का कर रहे हैं जुगाड़। डिस्क भी दस के थी खाई के। ये हमारे कल जसवीर भाई जी। कुछ बोल दो सर आप। हाँ बोलिए सर, क्या बोल रहे हैं आप? क्या करूँ? कितना टाइम लगेगा है भाई जी? टाइम लगेगा, टाइम का नहीं पता लगता है। काम करते हैं ना तो टाइम ज़्यादा लगता है। अच्छा एडजस्टमेंट होती है, दिमाग का लगाना पड़ता है इसमें। ठीक है। एकदम कैसे बता दें आपको भाई कितना टाइम लगेगा? बना के तो पार्ट बना रहे हैं, लगा रहे हैं। हाँ जी, बना के तो पार्ट बना रहे हैं, टाइम लगेगा नहीं। अच्छा पूरी पीछे खुलेगा सब ये इसको उठाना पड़ेगी। नहीं जस्ट होंगे ना ये, मैं देख रहा है अभी कितने फंसे रही हैं प्लेट कितनी फंसे ये फंस रही है आपकी इसके अंदर। ये फंसी जो जी है ना, इसके अंदर फंसी है नीचे से, इसके अंदर फंसी है। इसको आप ऐसा करो ना, एक मिनट ठहरो, इसको ढीला करके ना बाहर को खींचो, यहाँ टेप पर ऊपर वाली साइड अंदर को जाएगी और नीचे वाली साइड बाहर को आएगी, ऐसे। तो हमें आइडिया नहीं, ये करती थी आप था ना, मैं क्या हिंदी बड़ी बात और आते तो बंद करो कंप्यूटर।